हाय फ्रेंड्स, दिस इज अवाद विद इन्फोकैम चैनल। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 16 बेस्ट वेबसाइट्स जहां से आप फ्री में साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं और उनको अपने प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल के आइकन पे क्लिक कर लें ताकि नए आने वाली वीडियोज़ आपको मिल सकें। सो फ्रेंड्स, मैं आपको अपने ब्राउज़र में लेके चलता हूँ। वहाँ से सबसे पहले जो वेबसाइट है वो है freesfx.com, ठीक है, सॉरी .co.uk साउंड इफेक्ट्स। तो इसमें आपको फ्रेंड्स, इस वेबसाइट में आपको हर टाइप के जो है साउंड इफेक्ट्स आपको मिल सकते हैं। सिंपली आपने इस वेबसाइट पे जाना है। इन तमाम 16 वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स, साउंड इफेक्ट का भी आपको मैंने बता दिया, आपको ग्राफिक का बता दिया, एवरीथिंग जो भी साथ साथ जो आपको चाहिए होगी मैं आपको बता रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, इस वेबसाइट में आप देख रहे हैं यहाँ पे एनिमल, इंसेक्ट्स, इंस्ट्रूमेंट, सैम्पल्स, लेयर्स, एंटरटेनमेंट, बेल्स, कार्टून, कॉमिकल्स, हर टाइप के साउंड इफेक्ट्स पड़े हुए हैं, ठीक है। और इनको आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपने सिंपल, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे किसी जाता हूँ, यहाँ से लेयर और एंटरटेनमेंट में अगर मैं जाता हूँ तो आर्ट में अगर फॉर एग्जांपल गया, या कोई भी यहाँ से मैं सिलेक्ट कर देता हूँ, फॉर एग्जांपल गिटार्स, यहाँ से इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिंपली आपने उस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप देख सकते हैं कि डाउनलोड MP3। तो आपने, चूँकि मैं बिल्ड बॉक्स का बता रहा हूँ, अगर आप बिल्ड बॉक्स में साउंड आपने यूज़ करना है तो आपको MP3 एक्सटेंशन वाले साउंड चाहिए होंगे। तो सिंपली आपने यहाँ पे डाउनलोड MP3 पे क्लिक करना है और यहाँ से आप प्ले करके चेक भी कर सकते हैं कि साउंड किस तरह की है। यहाँ से आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपकी क्या हो जाएगी, ये साउंड्स डाउनलोड हो जाएगी। फॉर एग्जांपल मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ से डाउनलोड करके और इसको ओपन कर देता हूँ और इसकी हम साउंड सुन लेते हैं कि। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, ठीक है। मुझे भी जब भी ज़रूरत पड़े तो मैं इस वेबसाइट से डाउनलोड करता हूँ। यहाँ से बिल्कुल फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये तो अभी सिर्फ एक वेबसाइट है। तो फ्रेंड्स, 15 और भी साइट्स हैं, ठीक है। तो उनके बारे में देखेंगे। मैं बस इसको 10 प्ले कर रहा हूँ तो आपको शो कराने के लिए, ठीक हो गया। तो फ्रेंड्स, आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। बहुत इजी वेबसाइट है। सिंपली आपने उस साउंड पे क्लिक करना है और उसको डाउनलोड कर लेना है, ठीक होगा फ्रेंड्स। तो देखें, इसमें हर किस्म के साउंड्स पड़े हुए हैं, ठीक है। आप यहाँ से सिंपली उनको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट वेबसाइट है वो है ज़ैप्सप्लैट, ठीक है। तो ये भी बहुत अच्छी वेबसाइट है। यहाँ से भी फ्रेंड्स आपने सिंपली डाउनलोड करने हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये वेबसाइट ओपन की हुई है मैं, तो इसका इस तरह इंटरफेस है, ठीक है। मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ। यहाँ से भी आप कैटेगरी वाइज भी यहाँ से डाउनलोड कर, सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से इनके लेटेस्ट साउंड भी आ सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये फर्स्ट है, तो ये हॉरर है, बहुत अजीब सी साउंड है, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपने सिंपली डाउनलोड MP3 पे क्लिक करना है और आप इसको इजीली डाउनलोड कर लेंगे, ठीक हो गया फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट जो वेबसाइट है वो है ओपन गेम आर्ट। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने जो मेरी वीडियोस थी टॉप 20 साइट्स फॉर ग्राफिक्स, तो उसमें मैंने बताया था कि इससे आप फ्री ग्राफिक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं और फ्रेंड इसके अलावा आप इसमें फ्री साउंड्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। और बहुत ही जो है ना, बहुत ही अलग किस्म के साउंड्स पड़े हुए हैं। यहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप चेक करने के लिए इनको, यहाँ से इन पे क्लिक करके आप इनको चेक भी कर सकते हैं यहाँ से। तो सिंपली डाउनलोड करने के लिए आपने फ्रेंड पे लाइव आप इस पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट जो ऑप्शन आएंगे वहाँ से आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। और इस वेबसाइट में फ्रेंड्स जो साउंड्स की एक्सटेंशन है वो .wav है, यानी कि वेव टाइप की है, ठीक है। तो इसको आपने डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपने MP3 में कन्वर्ट करना है। तो सिंपली आपने गूगल में जाके क्या लिखना है, कन्वर्ट WAV to MP3। तो आप
तरह सर्च करेंगे जो फर्स्ट वेबसाइट आएगी तो आप इनको ऑनलाइन भी कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक होगा फ्रेंड। तो मुझे जब कोई ऐसी साउंड हो जो ज़रूरत पड़े और उसकी एक्सटेंशन MP3 ना हो तो मैं उसको ऑनलाइन कन्वर्टर के ज़रिए यहाँ से ओपन फाइल करके आप उसको सिंपली आप यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा कन्वर्टर हैं जो भी आप जिससे आप करना चाहें। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये गूगल में जो फर्स्ट आती हैं लिंक, ये सारे आप इनसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ आप यहाँ से इजीली कन्वर्ट कर लेंगे फ़ाइल को MP3 में। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो वेबसाइट है मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। उसके बाद है Kani.ni, ये वेबसाइट भी है फ्रेंड्स। इसमें भी कुछ चीज़ें पेड्स हैं लेकिन यहाँ से फ्री में भी मिल जाती हैं। ठीक है, तो जो फ्री में आप आई हों आप उनको यूज़ करके अगर आप समझते हैं कि आपको यहाँ से फ्री में डाउनलोड वो मिल रहे हैं जो आपको साउंड चाहिए तो आप वो भी डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से फ्री में। ठीक होगा फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट जो है वो है 99sounds.org। तो इससे भी आप फ्रेंड्स डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आपने सिंपली साउंड इफ़ेक्ट्स में जाना है और यहाँ से आपने जो साउंड इफ़ेक्ट आपको चाहिए वो आप इसको साउंड। तो फ्रेंड्स इससे आगे जो ये वेबसाइट है इसमें पेड भी हैं। ठीक है, तो आपने वो देखना है जो फ्री में अवेलेबल हों। ठीक है, तो फ्री वाले आपने सिंपल डाउनलोड कर लेना है और उनको कन्वर्ट MP3 में कन्वर्ट कर लेना है और सिंपली आप उनको अपने प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं। ये तो मैं सिर्फ फॉर एग्जांपल आपको गेम के हिसाब से बता रहा हूँ। आप चाहे वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं या और भी कहीं यूज़ कर रहे हैं आप साउंड्स को तो आप वहाँ पे भी इनको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट है फ्रेंड वो है soundimage.org। तो यहाँ से भी आप अपने जो है साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, सिंपली आपने यहाँ पे आना है म्यूज़िक में। यहाँ से आपने जिस टाइप की देखनी है वो आपने सिंपली उस पर क्लिक करनी है और यहाँ से आप इनको चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप इनको प्ले कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है फ्रेंड, और सिंपली डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट फ्रेंड जो वेबसाइट है वो है soundbible.com। इसमें भी आपने ये यहाँ पे भी पेड भी साउंड्स मिलते हैं लेकिन यहाँ से आपने रॉयल्टी फ्री साउंड्स में जाना है और वहाँ से जो फ्री साउंड्स अवेलेबल होंगे आपने उनको चेक कर लेना है और वहाँ से वो सिंपली आपने डाउनलोड कर लेना है। फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं इसको प्ले करता हूँ तो ठीक है फ्रेंड। तो इस तरह के आप 100 रॉयल्टी फ्री साउंड्स, फनी साउंड्स, ठीक है ना, वार साउंड्स, फ्री नेचर साउंड्स, ठीक है फ्रेंड, तो ये सारे आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको मैंने सिर्फ जस्ट वेबसाइट बता दी है। आपको जो भी चाहिए होंगी जो चीज़ आपको सिंपली वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे सर्च करना है और डाउनलोड करना है और उनको अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट जो है वो है फ्रेंड द मोशन मंकी। फ्रेंड ये वेबसाइट भी, यहाँ से भी आप फ्री में कुछ साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं प्ले करता हूँ, यहाँ से भी फ्रेंड इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड फ्री रेट्रो ऑर्किड साउंड्स पैक नाउ, तो यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करके सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट जो है वो है फ्रेंड freesound.org। तो यहाँ से भी आप सिंपली ड्रैग करके यहाँ से जो फ्री में अवेलेबल हैं वो आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आप रिव्यू भी कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, जो आपको चाहिए हो साउंड्स उनको आप यहाँ से सिंपली आपने यहाँ पे जाना है, डाउनलोड पे क्लिक करना है इसको और यहाँ पे भी क्लिक करके आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड सिंपल अब आपको साउंड्स का भी पता लग गया है। ठीक है, आपने यहाँ से जाके उसके बाद नेक्स्ट ये भी वेबसाइट बहुत अच्छी है, ये है partnersrhyme.com। ठीक है, फ्री साउंड इफेक्ट एंड रॉयल्टी फ्री साउंड इफेक्ट में आपने जाना है। यहाँ से आपने सिंपली यहाँ से जो कैटेगरीज़ हैं वहाँ से कोई भी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, जो आप जिस टाइप का आपको साउंड चाहिए उस पर क्लिक करना है और सिंपली आपने डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट जो है वो है फ्रेंड noiseforfun.com और यहाँ से भी आप साउंड इफ़ेक्ट्स फ्री में मुख्तलिफ़ किस्म के यूज़ कर सकते हैं। तो इसके आपने सिंपली मैं आपको बताता हूँ, यहाँ से बैक करता हूँ। तो इस वेबसाइट में भी बहुत ही अच्छे
साउंड इफेक्ट हैं फ्रेंड, तो अभी मैंने कुछ यहाँ से भी डाउनलोड किए थे, ठीक है, और ये भी फ्री में अवेलेबल है। ये सारे साउंड फ्री में। आपने क्या करना है, ./browse साउंड इफेक्ट्स में जाना है और वहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से फॉर एग्जांपल ये बहुत ही ठीक है शॉर्ट जो आपको चाहिए होता है ना, जो बटन पे क्लिक करते हैं उस टाइम पे जो चाहिए होती हैं साउंड्स, वो फ्रेंड्स यहाँ से आप सिंपली ये देखें इस तरह के इफेक्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपने सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है और आपका साउंड डाउनलोड हो जाएगा उस तरह, ठीक हो गया फ्रेंड्स। तो बहुत ही वेबसाइट्स तो आपको मैंने बहुत ज़्यादा बता दी हैं, ठीक है, इसमें साउंड भी बहुत ज़्यादा है और फ्री में है सब कुछ, आप इनको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद फ्री SFX, इसके बारे में बता दिया आपको। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट जो है वो है gameburp.com। तो फ्रेंड इससे भी आप कुछ साउंड जो है वो पेड हैं, ठीक है ना, तो आप इसमें से फ्री साउंड जो इफेक्ट्स हैं वो भी आप ढूंढ के आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक होगा फ्रेंड। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट जो है वो है soundsj.com। यहाँ से भी आपने फ्रेंड देख रहे हैं बैकग्राउंड साउंड चाहिए आपको, मशीन एंड मैकेनिकल या बटन साउंड्स, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल मैं बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपने सिंपली उस पर क्लिक करना है, वहाँ से अपनी साउंड ढूंढनी है और उसको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये भी बहुत सिंपली है फ्रेंड। अगर आपने MP3 में डाउनलोड करना है तो सिंपली MP3 में, फॉर एग्जांपल इस पर मैं क्लिक करता हूँ, चेक करते हैं किस टाइप के, तो फ्रेंड काफ़ी अच्छे साउंड्स हैं, ठीक है, और बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है। यहाँ पे सिंपली आपने MP3 पे क्लिक करना है, डाउनलोड हो सकते हैं या WAV में, ठीक होगा फ्रेंड। उसके बाद नेक्स्ट वेबसाइट जो है वो है ogsoundfx.com। यहाँ से फ्रेंड ये भी वेबसाइट फ्री में देती है कुछ, लेकिन ये ज़्यादातर पेड हैं इसके, ठीक है ना, लेकिन कुछ आप यहाँ से फ्री में भी सर्च करके उनको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक होगा फ्रेंड। उसके बाद नेक्स्ट जो वेबसाइट है वो है lucidsamples.com। यहाँ से आप देख सकते हैं, ये इसमें भी कुछ पेड्स हैं, ठीक है ना, और कुछ फ्री में भी अवेलेबल हैं। यहाँ से आपने फ्री सैम्पल्स पे क्लिक करना है, जो फ्री में चीज़ें अवेलेबल होंगी। अगर आप समझते हैं कि हाँ यार ये साउंड मुझे मेरी गेम में अच्छी लग सकती है और ये ज़रूरत पड़ सकती है, तो आप सिंपली आपने यहाँ से उनको क्या कर लेना है, डाउनलोड कर लेना, ठीक होगा फ्रेंड। और यहाँ पे देख लें ये ज़ीरो जो है ना, कोई यहाँ से इनके फ़ी नहीं है इनकी, ठीक है ना, फ्री में है। और इसके अलावा आप देखेंगे बाकियों में होंगे जो पेड नहीं होंगी, लेकिन यहाँ से आप इनको फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो से ज़रूर कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है। आपको कोई भी अगर आप इसके बाद साउंड चाहिए होंगे तो आप डायरेक्ट इन वेबसाइट पे जाके आप फ्री में वो यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप समझते हैं कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो फ्रेंड प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और नए लोगों को भी इस वीडियो का पता चल सके। तो फ्रेंड्स थैंक यू फॉर वाचिंग, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।